तो गाइस देख सकते हैं शाम में फिर से बारिश आज हो रहा है। मूड खराब। देखो कितना जोर का हवा चल रहा है, देख रहे हैं? बादल भी गरज रहा है। देखो कैसे हवा चल रहा है। कल से डेली शाम को पड़ रहा है। अरे बाप रे, बिजली कर। अब तो हमारा शाम का वॉलीबॉल खेल नहीं हो पाएगा गाइस। अफसोस की बात, सोचे थे कि कल बारिश हुआ था तो कल तो हमारा गेम नहीं हो पाया। आज भी नहीं हो पाएगा बारिश के कारण। ये मौसम की बारिश, ये बारिश का पानी। देखो गाइस कितना जोर का हवा चल रहा है। इस बारिश में हम अकेले रूम में क्या ही करें। कितना जोर का बारिश हो रहा है। वो रहा हमारा कॉलेज। और ये रहा पपीता पेड़। बहुत ही ज़्यादा जोर का हवा चल रहा है भाई। देखो भाई, कभी हम छत में आ गए हैं। देखो किस तरह से पूरा काला काला किया हुआ है। अरे बाप रे, बिजली। देख रहे, हवा भी कितना जोर से चल रहा है। पूरा ऊपर, ओ बाप रे, पूरा पानी ऊपर से नीचे नीचे की ओर टपक रहा है। खतरनाक हो रहा, बारिश हो रहा है। आओ, तो जोर का हवा चल रहा है। देख रहे, हवा का स्पीड देखो भाई। हवा देखो, ओ बाप रे। तो जोर का बारिश हो रहा है। ओ माय गॉड, बाप रे। तो जोर का हवा चल रहा है, लेकिन मैं देखो पूरा केला का पत्ता हवा के झोंके से टेढ़ा हो गया है। भयंकर वाला बारिश चालू हो गया। अरे बाबा, ये तो अभी हम छत गए थे, छत से भी आपको दिखाया हम कितना जोर का बारिश शुरू हो गया है। पूरा मौसम एक मतलब आसमान एक जैसा हो गया है। पूरा दूर दूर तक कोहरा ही कोहरा, कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, कुछ नहीं। वो देखो, जो खेतों में होंगे वो अचानक से फंस गए। किसी ने सोचा नहीं होगा कि इतना जोर का बारिश आएगा। चलो कोई नहीं, क्या ही कर सकते हैं, बारिश का मौसम है।